कोई भी ट्रेन उस स्टेशन पर नहीं रुकती थी। फिर भी हर अमावस्या को एक औरत बच्चे को लेकर प्लेटफॉर्म पर खड़ी मिलती थी। इंस्पेक्टर अर्जुन उस पुराने बंद हो चुके कालीगंज स्टेशन की तहकीकात करने गया था। रात के 3 बजे थे। अचानक उसने देखा एक औरत पुराने जमाने के कपड़ों में कंधे पर बच्चा लिए खड़ी थी। जैसे ही अर्जुन उसके पास जाने की कोशिश करता है, बच्चा उसकी ओर मुड़कर कहता है, तुम्हें माँ बुला रही है। और तभी धड़धड़ करती हुई एक अनजान ट्रेन गुजरती है, बिना इंजन के।